अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू यार कंप्यूटर वर्ल्ड। आज HP लेजरजेट 1005 प्रिंटर सर्विस के लिए आया है। प्रिंटर का प्रॉब्लम क्या है? मोटर का प्रॉब्लम है, मोटर का साउंड है और एक स्कैनर एरर, स्कैनर भी स्टक हो रहा है, इसका प्रॉब्लम है। दो इश्यूज है इसके अंदर, देखेंगे। हमारे चैनल पे आखिर तक बने रहिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिए। चलो डिसेंबलिंग करते हैं। आप देखिए, स्कैनर भी प्रॉब्लम है, फिर एक बार ऑन करके देखिए। मोटर का भी साउंड आ रहा है और स्कैनर का भी इश्यू है। दो प्रॉब्लम्स है ये प्रिंटर में। देखिए, मोटर का और इसका दोनों का इश्यू है। इसको प्रेस करके स्क्रीन ये सेक्शन को अलग करना है। अलग करने के बाद देखिए यहाँ पे फिर ये स्क्रू निकालना है, दोनों को निकालना है। निकालने के बाद आपको इधर साइड का खोलना है। यहाँ पे से साउंड आ रहा है, ये देखेंगे, चेक करेंगे, ये सेक्शन में ही प्रॉब्लम है। और एक स्कैनर का इशू है, देखेंगे। पहले ये चेक कर लेंगे, ये मोटर सेक्शन का प्रॉब्लम क्या है, देख लीजिए, चेक कर लेंगे। इसके लिए ये भी डिस्कनेक्ट करना है, लॉजिक बोर्ड का कनेक्शन, और ये कनेक्शन भी डिस्कनेक्ट करना है। कनेक्ट करके ये मदरबोर्ड को खोलेंगे, ये स्कैनर भी निकालेंगे केबल, और पावर का केबल स्ट्रिप भी निकालेंगे, स्कैनर का स्ट्रिप भी निकालेंगे। देखिए, दो भी निकल गए हैं। अभी मदरबोर्ड निकाल के ये चेक कर लेंगे इसे। फोर स्क्रूज निकालने के बाद इसको मदरबोर्ड को बाहर निकालेंगे। एक मैग्नेट का है कनेक्शन, इसको भी निकाल देंगे। ऐसा ये निकाल दिए। फिर ये मदरबोर्ड, इसको निकालेंगे अभी। अब जो गेयर्स रहते हैं ना, पूरा गियर सेक्शन का बॉक्स है, ये गियर सेक्शन है इसके अंदर। इसके 1 2 3 4 5 6 स्क्रूज, 7 स्क्रूज रहते हैं पूरे। इस सारे निकालने के बाद मोटर का कनेक्शन निकलता है हमारे को। ये पूरे सारे निकालेंगे अभी। पीछे का पैनल भी निकाल देंगे, क्योंकि यहाँ पे स्क्रू रहता है, उसको भी निकालने के लिए ये कंपलसरी है निकालना। इसको भी निकालेंगे। इधर देखिए, यहाँ पे प्रेस करें तो निकलता है, इधर प्रेस करना है, लॉक रहता है, इसे निकाल देंगे। इसको इधर का भी डोर निकाल देंगे। ये देखिए, यहाँ एक लॉक रहता है, सामने का पैनल निकालने, इधर एक साइड लॉक रहता है। ये है मोटर, ये मोटर का इश्यू बता रहा है इसके अंदर, देखेंगे।
थ्रेड्स है, देखिए मोटर के टोटल थ्रेड्स है। साउंड आ रहा है, साउंड बोल तो गेरा में कुछ इश्यू रहता, गेरा परफेक्ट लगा के सेट करके देखेंगे। फिर सबसे मेन चीज़ क्या है, डस्ट है। डस्ट की वजह से हर प्रॉब्लम डस्ट की वजह से आता है। मैक्सिमम 90% प्रॉब्लम सिर्फ की वजह से चाहता है। अभी देखिए परफेक्ट लगाएंगे गियर्स। सबसे पहले ये गियर आएंगे, ये बड़ा गियर देखिए मूव हो रहा अच्छा से। इसको क्या करेंगे, रस्ट क्लीनर मारेंगे। ऐसा लगा देंगे, फिर मूव हो रहा है। इसके बाद देखिए यहाँ देखिए इधर लगाना है ऐसा। इसको भी क्या करेंगे, रस्ट क्लीनर लगाएंगे इसको भी। देखिए इससे इसको कनेक्ट है, इसको भी अच्छी तरीके से रस्ट क्लीनर लगाएंगे इसको। मैक्सिमम ये प्रॉब्लम कभी भी नहीं आता, इसका प्रॉब्लम डस्ट की वजह से, रस्ट की वजह से आता है। ये देखो ये 1 2 3 लगा दिए। इसके बाद यहाँ पे देखिए इसको भी आप आखिर तक बने रहिए हमारे चैनल पे। टोटल आपको बताएंगे, हर चीज़ क्लियरली बताएंगे। यहाँ पे देखिए ये मेन है, ये जो कैटेज को पकड़ के रखता है, कैटेज को मूव करने का यही है। इसको भी अच्छी तरीके से इसके अंदर स्प्रिंग भी आता है, देखिए इसके अंदर स्प्रिंग रहता है ऐसा। उसके बाद आखिरी है, देखिए ये गियर रहता है आखिरी। इसको भी अच्छी तरीके से रस्ट क्लीन करेंगे। इसको भी लगा देंगे। देखिए हर गियर किसी ना किसी से जुड़ के है। ये पिकअप रबर से है, पिकअप रोलर से है, ये मोटर के कैटेज से कनेक्ट है, ये हीटर सेक्शन से कनेक्ट है। हर किसी से जुड़ के है ये। इसको अच्छी तरीके से स्प्रे कर देंगे इस तरह। पूरे स्क्रूज लगा दिए हैं यहाँ पे।
आखिरी स्क्रू है लगाने का, यहाँ पे वो भी लगा देंगे। गियर्स में मिस्टेक नहीं रहना है, एक गियर भी मिस्टेक रहा तो आपको प्रिंटर पे और साउंड आने की चांसेस है।